तो दोस्तों आज आपको ये वीडियो के अंदर दिखाऊंगा ये जो सोनी कंपनी का वीडियो सीडी प्लेयर। तो दोस्तों इसका अंदर नो साउंड प्रॉब्लम है, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। तो इसका मॉडल नंबर आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, MAC-GN70V। तो दोस्तों ये मॉडल नंबर क्यों आपको देखा है, क्योंकि इसका अंदर जो पार्ट्स रहता है तो बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन ये वीडियो के अंदर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है, मैं साउंड को रिपेयर करूंगा। साउंड प्रॉब्लम रिपेयर करने के बाद इसका अंदर मैं ब्लूटूथ किट लगाऊंगा। तो दोस्तों इसका ऑडियो पीसीबी को मैं ओपन किया, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको दिखाना चाहता हूं कि ये जो पीसीबी किस टाइप देखा जाता है। और अब देखिए इसका STK नंबर 412150 STK नंबर है। इसके अंदर 2 रेजिस्टेंस है, इसी तरह रेजिस्टेंस जिस रेजिस्टेंस के अंदर तीनों टांग है। तो दोस्तों ये 1 ओम्स का रेजिस्टेंस है और 5 वाट का, ठीक है। तो और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस मैं न्यू लगाया, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस न्यू लगाया, ठीक है। और दोस्तों RX रेजिस्टेंस जो फॉल्ट हो गया था, जिसका वैल्यू कुछ भी पता नहीं चला, मैं अंदाजे से ही इसका अंदर ये तीनों रेजिस्टेंस को लगाया, ठीक है। लगाने के बाद एक बार चेक करके देखूँगा कि प्रॉपर साउंड आ रहा है कि नहीं, ठीक है। और यहाँ पर जो तीनों रेजिस्टेंस देखिए इसका वैल्यू कुछ भी पता नहीं चला। तो मैं गूगल के अंदर सर्च करके देखा कि दोस्तों प्रॉपर इसका रेजिस्टेंस वैल्यू पता नहीं चला। तो मैं अंदाजे से ये तीनों रेजिस्टेंस को लगाया। और इसका जो मदरबोर्ड है, ये जो ऑडियो पीसीबी का अंदर जो जैक रहता है इसका अंदर कनेक्ट हो जाता है, तो इसलिए वो पीसीबी को भी ओपन कराना पड़ा है, ठीक है। तो प्रॉपर साउंड चेक करने के बाद आपको बताऊंगा कि ये सब रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना होना चाहिए। और दोबारा प्रॉब्लम आएगा तो तब भी आपको ये वीडियो के अंदर सब कुछ बताऊँगा। तो दोस्तों दोबारा ये पीसीबी को ओपन कराना पड़ा, क्योंकि इसका ये जो साइड है, इसका ये रेड साइड, ये दोनों साइड ये बज रहा है। और ये जो दोनों साइड इसका कुछ भी आउटपुट नहीं दे रहा है। तो दोस्तों इसीलिए मैं चेक किया कि इसका अंदर जो रिले है, ये जो 6 पिन का रिले, ये रिले प्रॉब्लम है। तो इसलिए ये रिले को मैं यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक मैं जम्पर कर दिया। ये रिले भी आपको दिखाऊँगा। और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है, कि यहाँ पर जो रेजिस्टेंस मैं चेंज किया, कहाँ पर, यहाँ पर जो रेजिस्टेंस को मैं चेंज किया यहाँ से यहाँ तक। तो दोस्तों इसका वैल्यू मैं जो लगाया 220 ओम्स का मैं लगाया था। इसी के वजह तो दोस्तों साउंड फुल वॉल्यूम देने के बाद फटक से वो बंद हो जाता है। तो इसी तरह प्रॉब्लम और कभी कभी लो साउंड भी देखा जाता है। तो इसीलिए रेजिस्टेंस को मैं चेंज किया। तो यहाँ पर मैं अभी 15K मैं रेजिस्टेंस लगाया यहाँ पर, ठीक है। चलिए मैं आपको एक बार ऊपर से दिखाता हूँ इसका पोजीशन। और यहाँ पर जो जितना पार्ट्स मैं चेंज किया वो भी आपको एक बार दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर 2 रिले है, तो ये रिले को प्रॉब्लम लगा तो इसलिए मैं इसको जम्पर किया, ठीक है। और यहाँ पर 2 जो रेजिस्टेंस मैं चेंज किया, यहाँ पर मैं ब्लॉक डायग्राम का अंदर देखा जो गूगल का अंदर मिल जाता है। तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस 100 ओम्स है, बट दोस्तों मेरे पास 100 ओम्स रेजिस्टेंस नहीं है। मैं 220 ओम्स रेजिस्टेंस यहाँ पर लगाया। और दोस्तों यहाँ पर 2.2 ओम्स रेजिस्टेंस लगाया, ठीक है, 2.2 ओम्स। दोस्तों यहाँ पर दोनों जो रेजिस्टेंस है सेम वैल्यू का, ये 3.3K का रेजिस्टेंस है, ठीक है। ये दोनों रेजिस्टेंस 3.3K का रेजिस्टेंस है। और दोस्तों अब देख सकते हो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस को मैं लगाया अभी 15K में रेजिस्टेंस लगाया। जब मैं 220 ओम रेजिस्टेंस लगाया तो देखिए कि यहाँ पर जो कैपेसिटर रहता है, ये कैपेसिटर बाद में देखा कि थोड़ा सा फूल चुका है। ये कैपेसिटर, इसका वैल्यू दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ, 22 माइक्रोफैराड 100 वोल्ट का। मैं यहाँ पर 47 माइक्रोफैराड 63 वोल्ट कैपेसिटर लगाया, ठीक है। और क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ये पीसीबी को ओपन करने के लिए, तो दोस्तों ये जो जैक है इसका अंदर ये जो पीसीबी है, इसका जो मदरबोर्ड है ये कनेक्ट रहता है। तो इसीलिए पीसीबी को थोड़ा सा हटाए साइड कर दिया, ठीक है, तभी बाहर आएगा। तो चलिए मैं पूरा और फिटिंग्स करने के बाद आपको मैं दिखाऊंगा कि इसका दोनों साइड का अंदर साउंड आता है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए मैं पूरा टाइट करने के बाद, फिटिंग्स करने के बाद मैं आपको दिखाऊँगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों फिर भी ये पीसीबी को ओपन कराना पड़ा, क्योंकि ये जो राइट साइड है, ये जो रेड पॉइंट है, इसका अंदर जो बॉडी है
तो इसका रिले ये पोजीशन पर है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जंपर किया था, तो बाद में देखा कि ये जो ब्लैक साइड है इसका साइड साउंड नहीं आ रहा है। दोस्तों मैं अच्छा कर देखा कि इसका रिले इधर साइड है, तो इसलिए ये जो रिले का 1 2 3 4 ये 5 6 6 पिन है। तो दोस्तों ये 2 पिन का साथ मैं शॉर्ट कर दिया, क्योंकि ये जो फायर लाइन है और ये जो फायर लाइन है इसका साथ मैं कनेक्ट कर दिया, ठीक है। चलिए देखते हैं कि ये साइड साउंड आ रहा है कि नहीं। और दोस्तों एक रेजिस्टेंस को चेंज करना पड़ा, क्योंकि मैं आपको बताया यहाँ पर मैं 15 के रेजिस्टेंस लगाया। अभी मैं ये जो 3.3 के का रेजिस्टेंस है, ये दोनों रेजिस्टेंस को मैं सीरीज करके लगाया, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर फिर भी ये जो रेजिस्टेंस में लगाया आपको दिखाता हूँ कि दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैं 15 के लगाया तो प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि साउंड तो आ रहा है, साउंड का जो क्वालिटी फ्रेश होना चाहिए इतना फ्रेश नहीं है, ये बैर बैर करके आवाज़ निकल रहा है। इसलिए दोस्तों रेजिस्टेंस का वैल्यू मैं थोड़ा सा चेंज कर दिया, क्योंकि इसका वैल्यू क्या होना चाहिए, एक्यूरेट क्या होना चाहिए। तो ब्लॉक डायग्राम मेरा पास एक है, तो उसका अंदर देखा कि कुछ भी क्लियरिटी नहीं है। बहुत जो गूगल का अंदर मैं सर्च करके देखा, प्रॉपर वैल्यू ये पोजीशन पर पता नहीं चल रहा है, क्योंकि हर टाइप पीसीबी, ये जो पीसीबी का टाइप है आप देख सकते हो इसी टाइप पीसीबी है, तो ये इसी टाइप सेम पीसीबी का ब्लॉक डायग्राम नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह मैं 3.3 के दोनों रेजिस्टेंस को मैं इसी तरह लगाया, मतलब इसका जो वैल्यू 10 के आसपास हो जाएगा तो प्रॉपर साउंड आएगा तो बढ़िया होगा, और नहीं आएगा तो ये रेजिस्टेंस का वैल्यू फिर भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं पूरा टाइट करने के बाद फिर भी देखता हूँ। फाइनली दोस्तों इसका सब कुछ ऑडियो ओके करने का बाद, इसका जो दोनों साइड इसका ऑडियो सब कुछ ओके करने के बाद यहाँ पर मैं ब्लूटूथ किट लगाया। आप देख सकते हो यहाँ पर ये डबल टेप से मैं ब्लूटूथ को चिपकाया। इसका 2 ऑडियो मैं आउट किया और 2 ऑडियो को मैं यहाँ पर कनेक्ट किया, ठीक है। अब देखिए ये आसान तरीक़े से आप ये जो पॉइंट है इसका अंदर 2 ऑडियो इनपुट का पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पर कनेक्ट करना पड़ेगा। और इसका अंदर जो सप्लाई में दे दिया, यहाँ पर मैं 5 वोल्ट एक रेगुलेटर लगाया, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो प्रिंट देखिए 5 वोल्ट का प्रिंट है, पर दोस्तों यहाँ पर 5 वोल्ट नहीं मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर 7 वोल्ट मिल रहा है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर एक कैपेसिटर है, यहाँ पर जो कैपेसिटर आप देख सकते हो, कैपेसिटर का ये नीचे दोस्तों 7 वोल्ट का आसपास मिला और ये नेगेटिव है। तो नेगेटिव और 7 वोल्ट का साथ ये एक रेगुलेटर लगाया और ये पॉइंट से 5 वोल्ट आउटपुट ले लिया। तो दोस्तों आपको देखना पड़ेगा कि ब्लूटूथ कनेक्ट करने का बाद बहुत नॉइज़ आता है, हामिंग आता है, तो इसका एक बड़ा रीज़न है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। आपको हर टाइम देखना पड़ेगा कि ये जो ऑडियो इनपुट का 2 पॉइंट है इसका साथ जो नेगेटिव रहता है, ये जो नेगेटिव है, ये नेगेटिव को आपको चेक करना पड़ेगा कि अब जिस पोजीशन से सप्लाई लेना चाहता हूँ तो वो पोजीशन का जो नेगेटिव, ये जो 5 वोल्ट रेगुलेटर का जो नेगेटिव है, ये नेगेटिव और इसका नेगेटिव सेम होना चाहिए, ठीक है। तो सेम होने के बाद इसका कुछ भी नॉइज नहीं आएगा। तो दोस्तों आपको देखना पड़ेगा कि बहुत पोजीशन से ये सब वोल्टेज मिल जाता है। यहाँ पर एक कैपेसिटर है, यहाँ पर कैपेसिटर है, और यहाँ पर अलग अलग रेगुलेटर है, जो 9 वोल्ट का रेगुलेटर है, 12 वोल्ट का रेगुलेटर है, यह सब वोल्टेज मिल जाएगा। पर दोस्तों ये सब पोजीशन का जो नेगेटिव है, ये जो नेगेटिव है ये नेगेटिव के साथ कनेक्ट नहीं है, ठीक है। इसी का वजह आप यह सब पोजीशन से सप्लाई लेना चाहता हो तो कि इसका नेगेटिव जो है और ये पीसीबी का जो नेगेटिव है ये अलग हो जाएगा। इसी का वजह तो दोस्तों क्लियर साउंड नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको एक बार ऑन करके दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह मैं आपको ये रेडी किया। तो दोस्तों चलिए मैं सप्लाई देख के आपको दिखाना चाहता हूँ। दोस्तों फर्स्ट टाइम इसका प्रॉब्लम था कि स्टैंड बाई मोड पर चला जाता था सप्लाई देने के बाद। तो अभी एक बार देखता हूँ कि ये प्रॉब्लम दोबारा आता है कि नहीं। देखिए मैं सप्लाई दे दिया, ये सोनी डेमो लिखा चल रहा है और हाई पावर मिनी इस तरह कुछ लिखा आ रहा है, और ये जो एलईडी देखिए इस तरह चल रहा है। तो स्टैंड बाई ऑन करके देखना पड़ेगा। स्टैंड बाई ऑन किया, वॉल्यूम लिखा आ रहा है, एमडी लिखा आ रहा है, ठीक है। तो ये चल रहा है। और दोस्तों ये जो वॉल्यूम देखिए ये 0 भी हो रहा है और फुल भी हो रहा है इसका वॉल्यूम। तो जब ऑडियो सिग्नल आएगा
कि दोस्तों ये जो इंडिकेटर है, इसका अंदर इंडिकेटर जलेगा। तो ये जो ऑडियो का पॉइंट है यहाँ पर, ठीक है। चलिए मैं टच करके देखता हूँ। तो दोस्तों एक बात मैं भूल ही गया कि यहाँ पर जो AMD वीडियो, ये जो पॉइंट है, ठीक है, AMD वीडियो यहाँ पर सिलेक्ट करके रखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर जब AMD वीडियो पर सिलेक्ट करेगा तो तब अब यहाँ पर ऑडियो इनपुट करेगा तो तब ऑडियो आउटपुट होगा, ठीक है। तो चलिए तो अभी यहाँ पर टच करने के बाद इंडिकेटर नहीं जल रहा है। तो ये जो इंडिकेटर सिग्नल आने के बाद ये ऑन होगा और उसका साथ सिग्नल देने के बाद इसका फ़ैन ऑन होता है, इसका पीछे जो फ़ैन है। तो मेरा पास दूसरा अभी फ़ोन नहीं है, आपको मैं ब्लूटूथ कनेक्ट करके दिखा सकता हूँ। तो ठीक है, कोई बात नहीं, मैं आपको दिखाऊंगा अलग सा फ़ोन लेके। और इसका आउटपुट पोजीशन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये 2 ऑडियो इनपुट का, ठीक है, ये 2 ऑडियो इनपुट का। और दोस्तों ये ऑडियो आउटपुट का, ये जो ऑडियो आउटपुट का और ये वीडियो आउट का। और यहाँ पर जो आउटपुट, ये मैं स्पीकर अभी कनेक्ट नहीं किया। चलिए मैं स्पीकर कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। और इसका फाइनली चलिए मैं आपको ब्लूटूथ ऑन करके दिखाता हूँ। फर्स्ट मैं सप्लाई दे दिया, सप्लाई देने के बाद देखिए ये सोनी डेमो आ गया। चलिए स्टैंड बाई से ऑन करना पड़ेगा। स्टैंड बाई से मैं ऑन किया, ये वॉल्यूम लिखा आ रहा है। और ये जो AMD मोड है ये सिलेक्ट करके रखना पड़ेगा। मैं पहले से ही सिलेक्ट करके रखा था तो इसलिए ये लिखा आ रहा है, इसे सिलेक्ट ऑलरेडी है। तो चलिए मैं ब्लूटूथ ऑन करके आपको दिखाऊंगा कि ब्लूटूथ से ये प्रॉपर बज रहा है कि नहीं। तो दोस्तों पहले से ही ये फ़ोन को मैं पेयर करके रखा हूँ। तो अभी ये ब्लूटूथ कनेक्ट कर किया। तो दोस्तों चलिए मैं YouTube का कुछ भी एक वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों अब देखिए मैं ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आपको प्ले करके दिखाया। चलिए मैं सप्लाई ऑफ कर देता हूँ। और इसके पीछे साइड भी आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि दोस्तों ये मैं पूरा अभी टाइट कर दिया। इसका पीछे साइड देखिए, ये जो स्पीकर का पॉइंट है, बट इसका ऑल स्पीकर बज रहा है। और आपको ये पोजीशन पर मैं आपको ब्लूटूथ कनेक्ट करके दिखाया।